पर इतने बार हुए कि लगा अब मैं नहीं बचूंगा। मेरे दिमाग में बहुत हलचल हो रही थी, पर मैंने कुछ वक्त लिया और सोचा मेरे साथ अब तक क्या क्या हुआ। मैं जिंदगी में जितनी भी लड़कियों से मिला, उन सब ने मेरी जान लेने की कोशिश की है। जो कोई भी आता है उसे बस चेन सौ का दिल चाहिए, पर डेंगी के दिल के बारे में कोई क्यों नहीं सोचता। मेरे लहजे में तेरी सदा है, मेरी आंखों में तेरा पता है, मैं तुझ में तू मुझ में छुपा है, ए इश्क़ जान।